अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राजा शाहिद। नाजरीन इकराम, जैसा कि पिछले 2-3 प्रोग्रामों में हम आपसे ये बात कर चुके हैं कि जो बारिशों का एक सिलसिला शुरू हुआ, तूफ़ानी बारिशों का और क्लाउड बर्स्ट का, जिसने हज़ारों मैं बिल्कुल फिगर जो बता रहा हूँ, हज़ारों में लोग जो हैं वो अपनी ज़िंदगी से हाथ धो चुके हैं। अभी तक गवर्नमेंट ने तो 500-600 लोगों की फ़िगर दिया, लेकिन जो हमारी इतलात हैं उसके मुताबिक हज़ारों लोग हैं जो इस बड़े क्लाउड बर्स्ट में उनकी ज़िंदगियाँ जा चुकी हैं। लेकिन क्योंकि हुकूमतों के अपने तरीक़ेकार होते हैं, जो NGOs और जो ज़राए होते हैं वो अपने हिसाब से जो वो देखते हैं वही रिपोर्ट करते हैं। नाज़रीन इकराम, 2 दिन पहले फिर सवाबी में एक बहुत इसी तरह क्लाउड बर्स्ट हुआ और हमारे एबटाबाद और हज़ारा में भी बड़ी शदीद बारिशें हुई हैं। अल्लाह का शुक्र है कि कोई बहुत बड़े नुकसान का तो नहीं है, पुल वुल और दूसरे सड़कें टूटी हैं या पुल बह गए तो या उनको नुकसान हुआ है, तो उसके अलावा जानी नुकसान का कोई बहुत ज़्यादा अभी तक इतलात नहीं है इन इलाकों से जो हज़ारा की बेल्ट है। बाकी सवाबी में कोई 16-17 लोगों की गवर्नमेंट के फ़िगर के मुताबिक ज़िंदगियाँ गई हैं। मैं आपसे ये बात करना चाहता हूँ कि ये जो इतनी तबाही हुई है, क्लाइमेट चेंज आया, आप देख रहे होंगे कि कुछ अर्सा पहले शदीद गर्मी और बहुत ज़्यादा इस तरह की सिचुएशन थी कि बारिशें नहीं हो रही थी और एक बहुत मौसम ऐसा हो गया था कि अजीब सा आपको सांस लेना भी मुश्किल हो रहा था। तो और पानी के जो अंडरग्राउंड पानी था वो ख़त्म हो गया, गांव देहातों में जो चश्मे थे वो सूख गए और जो हमारे वो नदी नाले होते थे उनमें पानी ख़त्म हो गया। लेकिन अचानक एकदम बारिशें शुरू हो गई और बारिशें भी इतनी शदीद के जिसने ये तबाही फेरी है और शायद इस तरह का सिचुएशन पहले इन सालों में तो कम से कम पिछले कई सालों से इस तरह की सिचुएशन नहीं हुई। होते थे, फ्लड्स भी आते थे लोगों के पिछले कई सालों से, ये जो नौशहरा और चरसदा और इन इलाकों में शदीद आया था एक तूफ़ान, ये कह लें कि एक सैलाबी कैफियत हुई थी। लेकिन ये जो एक नया एक लोगों ने देखा कि वो एक ख़ास जगह पे एक तेज़ बारिश क्लाउड बर्स्ट, अभी मैंने जब महकमा जो ये इसका है मौसमियात वालों से मैंने पूछा क्लाउड बर्स्ट कहाँ, क्या आप कैसे उसको वो करते हैं कि ये क्लाउड बर्स्ट है। उन्होंने कहा कि जो क्लाउड बर्स्ट का सबसे कम दर्जा होता है कि 1 घंटे के अंदर अगर 150 मिलीमीटर बारिश हो तो वो हम उसको क्लाउड बर्स्ट कहते हैं, वरना वो तेज़ बारिशों के ज़ुमरे में आता है, उससे कम अगर हो। मसला ये कि आखिर ये वजह क्या है, क्यों ये क्लाउड बर्स्ट और ये जो क्लाइमेट चेंज और आ रहा है उसकी बड़ी वजह क्या है। अगर हम KP के सूबे को KP पे नज़र दौड़ाएं तो अब पिछले 10 सालों में जो एक रिपोर्ट में आज पढ़ रहा था उसके मुताबिक 18% जंगलात जो हैं वो कम हो गए। और आपने फुटेजेस भी देखी होगी, जिस बेदरेग कटाई की गई है पिछले 8-10 साल में इन जंगलों की, शायद इतना पहले कभी नहीं हुई थी। हमारे अगर हज़ारे वाली साइड पे चले जाए तो वो जो झील सैफुल मलूक और दूसरे इसके इर्द गिर्द जो पहाड़ थे, बहुत पहले अगर आप गए होंगे तो नीचे तक दरख्त होते थे, अगर अब आप उनको देखें तो काफ़ी ऊपर जा चुके हैं। इसी तरह ये अगर सवात वाली साइड पे चले जाएँ तो जो दरिया सवात के इर्द गिर्द का इलाका है वो पहले नीचे तक दरख्त होते थे, अब बिल्कुल उसका सफाया हो गया। इसी तरह ये दीर और चित्राल और मलकंड के दूसरे जो अजला हैं इनमें देखें तो बेदरेग कटाई हुई है दरख्तों की। और अगर आपने ये फ्लड देखा हो तो जो सबसे पहले जो पानी के साथ आए वो लकड़ी आई है, और बड़ी बड़ी बीम्स और बड़ी बड़ी लकड़ियों के वो आए, पूरा एक तूफ़ान आ रहा था लकड़ियों का, लकड़ियाँ ज़रा पीछे कटी हुई होंगी। ये आखिर ये कटाई क्यों की गई, ये 18% जंगल क्यों कम हुआ, जबकि पिछले दौर में वो ट्री सुनामी और ये वो सारा कुछ दरख्त भी लगाए गए। वो दरख्त मुझे नज़र नहीं आए कहाँ लगाए, क्योंकि ये महकमे वाले मिली भुगत से वो सारे पैसे खा गए और लाखों अरबों रुपया वो हज़म कर गए और क्या कि हमने जी वो ट्री सुनामी लगा दिया। अमलन ज़मीन पे शायद वो 2% भी नहीं लगा। अब आगे चलते हैं कि ये जो जंगलात की कटाई में जो 18% जंगल कटा, जिसमें दीर है, सवात है, मलकंड के अजला हैं, चित्राल है, हज़ारा बेल्ट है, गलियात है, ये सारा इलाके में एक टिम्बर माफिया हुकूमत करता है। मुझे एक वाक़या याद आ गया, सिराजुल हक साहब एक दफ़ा सुना रहे थे, वो जो वफाक सूबाई वज़ीर सीनियर वज़ीर थे, तो वो पहले जो 2002 में की वो बता रहे थे कि उनके पास महकमा जंगलात भी था। तो वो ये कहने लगे कि जंगल के एक जो उनके सेक्रेटरी होते हैं वो आए कुछ लोगों के साथ, तो उन्होंने कहा सर हमें ये वो कर दें, जो आप खिदमत कहेंगे तो हम वो कर देंगे। इन्होंने मना कर दिया। फिर उन्होंने कहा अच्छा वो नहीं करते तो कोई मदरसा बता दें, कोई जगह बता दें जहाँ हम कुछ दीनी खिदमत कर लें। तो उन्होंने कहा भाई, वो समझ गए थे कि ये वही माफिया के लोग हैं। उन्होंने कहा नहीं, हमें किसी खिदमत की ज़रूरत नहीं है, मदरसे भी हम खुद बना लेंगे, हम अपनी कोई मरकज़ भी हम खुद बना लेंगे, हमारे पास जमात के अंदर हमें पैसे मिल जाते हैं, हम कर लेंगे, मेहरबानी करें आप जाएँ।
तो फिर वो कह रहे हैं कि वो गए, फिर उन्होंने कहा कि सर वो कह रहे वो अपने तौर पे कसम उन्होंने उठाई कि जी जब से आप वज़ीर बने हमने कोई दो नंबरी नहीं की। लेकिन कहने का मतलब ये है कि ये वज़ीर से वो रब्ता करते हैं, वज़ीर आला से वो रब्ता करते हैं, सेक्रेटरी ख़ुद जो सेक्रेटरी जंगलात होता है या जो जंगलात महकमे के लोग होते हैं वो बड़े बड़े जो माफियाज़ के लोग हैं उनके साथ मिल के ये घिनौना काम करते हैं और जंगलात को तबाह करते हैं। ये सबसे कीमती चीज़ यही होती है कि लकड़ी के जो कटाई करके उसको वो करें। पहला नंबर तो ये है कि ये जंगल की कटाई। दूसरी चीज़ जो इसमें है वो ये जो आग लगती है, आपने भी देखा होगा हमारे यहाँ तो जब ये गर्मियों के दिनों में हर जगह मैं तो हैरान होता हूँ, परेशान भी होता हूँ और मैं कहता हूँ इन लोगों के ख़िलाफ़ FIR काटी जाए और इस पर 302 का मुकदमा हो, कत्ल का मुकदमा हो। ये इतनी आग लगाते हैं जो उससे क्या नुकसान होता है, एक तो ये है कि एनवायरनमेंट चेंज आता है, ये जो कार्बन जो है वो हवा में ज़्यादा हो जाती है और ऑक्सीजन को ख़त्म कर देती है, उससे आपके जो चरिंद परिंद है वो भी ख़त्म हो जाते हैं और दूसरी जो मखलूक है वो भी ख़त्म हो जाती है आग की वजह से। तीसरी, आग लगवाता कौन है? जो मैं अभी रिपोर्ट पे देख रहा था, बहुत सारे जंगलों में जो आग लगी वो ये जो टिम्बर माफिया है, ये हुकूमत को पता होता है कि ये इसने इस जंगल में आग लगाई, आग लग गई, अब जो लकड़ी जल जाती है अब ज़ाहिर है वो फिर वो ये बेचते हैं, ये इनके साथ परमिट बनाते हैं और परमिट से फिर ये लकड़ी कटवाते हैं, कटवा के ये बिकती है, फिर वो ये जो अपना इनका धंधा है वो करते हैं। लेकिन उससे एक नुकसान और होता है, अगर आपका जंगल में कहीं जाना हुआ होगा, मेरा क्योंकि इलाका है वहाँ पे जंगलात मौजूद हैं, बड़े बड़े जंगल हैं। नंबर एक तो यह है कि बड़े दरख्त होते हैं, उन दरख्तों से जब बारिश होती है तो उसकी इतनी लंबाई होती है, वो पानी नीचे आते आते काफ़ी देर लगता है। फिर उसके नीचे एक और दरख्त होते हैं जो उससे छोटे दरख्त होते हैं, वो पानी जब उस पर पड़ता है तो फिर और उसकी जो ताकत है ख़त्म हो जाते हैं। एक बिल्कुल ज़मीन के साथ झाड़ियाँ होती हैं, उन झाड़ियों पे और नीचे ज़मीन तक पहुँचने में बहुत देर लगती है पानी की, पहुँचते पहुँचते फिर वो पानी की वो जो ऊपर से अगर वो क्लाउड बर्स्ट भी है तो वो जितना मर्जी है तेज़ी से आए वो दरख्तों में लगेगा, फिर छोटे दरख्तों में, फिर उसके पास जो झाड़ियाँ हैं फिर जाके वो ज़मीन पे होगा तो वो नुकसान नहीं करेगा। जब आप की कटाई हो गई, जंगल तबाह हो गए, तो वो जो पानी डायरेक्ट आके पड़ेगा उस मिट्टी पे, और जो जंगल की मिट्टी होती है ये संगलाख पहाड़ नहीं होते बल्कि ये तो बहुत नरम मिट्टी होती है, इसमें जब पानी पड़ता है तो ये स्लाइड करती है। जब स्लाइड करेगी ये पानी के साथ नीचे नालों में आएगी और ये अपने साथ जो उसके अंदर पत्थर होंगे और मिट्टी होगी उसको लेके जाएगी। अच्छा, दूसरा एक चीज़ जब हम 90s में या 80s में एक महकमा होता था जो सिर्फ उसका काम ये होता था कि स्लाइडिंग और उसको रोकने के लिए वो दरख्त लगाते थे, वाटरशेड के नाम से वो एक इदारा होता था। तो वो दरख्त भी देता था, वो दरख्त लगवाता भी था और वो जहाँ ज़मीनें गिर रही होती हैं वहाँ पे वो उसको बांधता भी था, उसके पत्थर लगाते थे और वो जाले बना के लगाते थे ताकि पानी नुकसान न करे। लेकिन इन सालों में वो महकमा मुझे नज़र नहीं आया, कहीं हमारे इलाके में नहीं है, कहीं मुमकिन है कहीं हो। वो होता था, वो उसकी वजह से भी जो पानी तेज़ी से आता था आगे उसको एक टक्कर मिलती थी, फिर वो उसकी स्पीड कम हो जाती थी। वो काम भी ख़त्म हो गया इन सालों में, 8, 10, 15 साल के अंदर। तो अगर वो महकमा मौजूद है तो उसको फ़ाल किया जाए ताकि वो कोई अपना काम करे। उससे ज़मीनों की कटाई कम होगी और उसमें दरख्त लगेंगे, ज़ाहिर उससे फ़ायदा हो गया। मैं इसलिए दरख्तों की अफादियत के ऊपर बात कर रहा था कि ये सारी चीज़ें अगर होंगी तो इससे जंगल भी बचेंगे और जंगल के अच्छा उससे ये है कि जब आपके जंगलात कम होते हैं तो आपकी कार्बन बढ़ती है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाती है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो वो जो हवा के अंदर जोन है उसको ये तबाह करती है। अचानक बारिशें, आज जब हम एक अपना रिकॉर्ड कर रहे थे प्रोग्राम तो एक गवर्नमेंट के बंदे से बात हो रही थी, उसने कहा हमारे पास कोई मैकेनिज़्म नहीं है, कोई ऐसा अलर्ट सिस्टम नहीं है कि जो हमें ये बता दे कि जी बारिश आ रही है तो हम लोगों को अलर्ट करें। हम अपने अंदाज़े से जो दरियाओं के और बड़े बड़े नालों के इर्द गिर्द जो लोग हैं उनको हम वार्न कर रहे हैं कि आप शायद बारिश हो जाए, आप निकल जाएं। तो कुछ अर्सा पहले वर्ल्ड बैंक ने KP गवर्नमेंट को कोई पैसे भी दिए थे और कि ये वर्ड अलार्मिंग सिस्टम एक लगा दे, जो अलार्म बजे या आपको अलर्ट करने के लिए एक सिस्टम उन्होंने पैसे दिए थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे दूसरे काम नहीं कर सकी ये गवर्नमेंट, वो भी अभी तक जो अलर्ट सिस्टम है वो भी नहीं लगा सके। अलर्ट सिस्टम हो तो कम से कम लोगों की जानें तो बच जाएँ। तो तीसरी चीज़ जो मैं समझता हूँ कि वो ये है कि जो ज़मीनें हैं उनमें चरागाह होती थी, बड़ी बड़ी चरागाहें होती थी, वो गवर्नमेंट की वो 30% कम हो गई। मतलब जो इन 10 सालों में वो इस पर या तो कब्ज़े हो गए या लोगों ने अपनी ज़ाती मलकियत बना लिया जो गवर्नमेंट की होती थी, उसमें वो दरख्त लगाते थे और उसके अंदर माल मवेशी और दूसरे चरागाहें बनी होती थी, वो भी तकरीबन हमारे नापैद हो गई हैं। अब ये मैं आपसे ये भी एक आखिरी मैं अपील करूँगा क्योंकि बात थोड़ी लंबी हो गई है
कि जो सोशल मीडिया है कि इसका इस्तेमाल करें। जहाँ कोई भी दरख्त काट रहा हो, ये हुकूमत नहीं करेगी, मैं आपको अभी से लिख के देता हूँ। हम ये ख़त्म हो जाएगा, फिर ये टिम्बर माफिया, उनको तो नुकसान हो गया, उनकी जो लकड़ी है वो बह के पानी में चली गई, या वो ज़रा नुकसान, तो फिर ये काट के जो रह गया उसका से पूरा करेंगे। जहाँ कहीं लकड़ी कोई काट रहा हो उसकी वीडियो बनाएं, बना के सोशल मीडिया पर डालें, जितने इदारे हैं उनको टैग करें, और उसके बाद ट्विटर पे, फेसबुक पे, जो भी आपके पास, यूट्यूब, जो भी आपका अवेलेबल है चीज़, उस पर डालें, और उसको, आपका काम है उसको फैलाएं, लोगों तक पहुंचाएं, ताकि ये बड़े ऊपर तक जाए, एक प्रेशर बिल्ड हो, तो ये थोड़ा सा टिम्बर माफिया भी कंट्रोल में आए। वरना ये आपके जंगल को खा जाएंगे, जो 3-4% जंगल रह गया है ये भी ख़त्म हो जाएगा। फिर आखिर में मैं ये कहूँगा, दरख्त लगाइए अपनी भी, और इस कुरतल अर्ज़ की ज़िंदगी को बचाइए। मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। हाँ, मैंने शुरू में नहीं कहा था, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और इंशाल्लाह आइंदा किसी और मौजू पे, खुश्क मौजू था लेकिन ये एक फ़र्ज़ है कि हम आप तक कोई मालूमात पहुँचा सकें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।